क्या आप जानते हैं कि बिल्लियां चुपचाप ये चेक करती रहती हैं कि आप उनकी कितनी इज्जत करते हैं? जी हाँ, और हम में से ज्यादातर लोग बिना जाने ही यह टेस्ट फेल कर देते हैं। सबसे पहले, बिल्लियों को ध्यान पसंद होता है, लेकिन सिर्फ अपनी मर्जी से। अगर आप जबरदस्ती प्यार करेंगे, जब वह मूड में न हो और उसे टच करने की कोशिश करेंगे, तो वह उठकर चली जाएगी या इरिटेट हो जाएगी। लेकिन अगर आप उसे लंबे समय तक इग्नोर करेंगे, तो वह जानबूझकर आपकी चीजें गिरा देगी, सिर्फ ये याद दिलाने के लिए कि मैं यहाँ हूँ। ये सब एक बैलेंस का खेल है। नंबर 2, अगर बिल्ली दरवाजे या रास्ते में अकड़ कर खड़ी हो जाए, तो यह कोई इत्तेफाक नहीं होता। वह देख रही होती है कि आप क्या करते हैं। क्या आप उसके ऊपर से निकल जाएंगे या रास्ता बदल लेंगे? आपका रिएक्शन उसे बता देता है कि आप उसकी स्पेस को कितनी अहमियत देते हैं। क्या आपकी बिल्ली ने कभी आपके साथ ऐसा कोई टेस्ट किया है? कमेंट्स में जरूर बताइए।